आज मैं आपके साथ में काले सिया बर्नों को चमकाने का ऐसा यूनिक और जबरदस्त तरीका शेयर करूंगी ना तो हम काले तेल का इस्तेमाल करेंगे ना ही सफेद सभी का इस्तेमाल करेंगे और ना ही मीठे सोडे का इस्तेमाल करेंगे लेकिन आपका काले से काले सिया बर्तन जो बना सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के अंदर ऐसे चमकेगा की आज हम लोग मार्केट से खरीद के लाए तो सिर्फ और सिर्फ पानी के अंदर एक चीज मिलाकर अपने काले से काले सिया बर्तन पर लगाना आपके बर्तन जो बिल्कुल चांद की तरह चमक उठेंगे ऐसा लगेगा की आज ही आप बर्तन जो मार्केट से खरीद के लाए तो बगैर किसी मेहनत के बगैर एक रुपया खर्च के एक ऐसा लिक्विड बनाएंगे जो कि आपकी घर की मोल चीजों से बनकर तैयार होगा लेकिन इसके रिजल्ट देखिए आप लोग बिल्कुल चौंक जाएंगे बहुत ही अमेजिंग इसके रिजल्ट आपको मिलेंगे और इसके साथ में आपके साथ शेयर करूंगी कि गंदे से गंदे सालों पुराने चूल्हे को आप लोग बगैर को रुपया खर्च के किस तरीके से चमका सकते हैं और चूल्हे को चमकाने के लिए ना तो मैं काले तेल का इस्तेमाल करूंगी और ना ही किसी कास्टिक सोडे का तो बस आप लोगों ने कहना वीडियो को एंड तक कंप्लीट पॉच करना है यारी कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ होंगी और फर्स्ट क्लास होंगी तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके लटन को प्रेस कर दीजिएगा तो चलते चले आप गट नंबर वन को स्टार्ट करते हैं तो इसका जनप आप लोगों ने करना क्या तो बहुत ही जबरदस्त सा और सा पानी तो यहाँ पर जो मैंने पानी इस्तेमाल किया वो चावलों का पानी जब भी हमारे लोग चावल बनते हैं हम लोग क्या करते हैं चावल को भिगो के रख देते हैं और उसके बाद करते हैं कैसे पानी को फेंक देते हैं आप लोग जानते ही नहीं कि इस पानी के अंदर जो है इतनी क्लीनिंग प्रॉपर्टीज होती है कि आपके बर्नों को बिल्कुल शीशे की तरह चमका देते हैं जब भी आप लोगों ने चावल बनाने में कभी भी ये गलती नहीं करनी चावल का जो पानी होता है ना तो भिगोने के बाद जो बच्चा है तो आप लोगों ने कहना है कि टू टेबल स्पून चावलों का पानी लेना है और इसके साथ आप लोगों ने करना है है कि इसमें शामिल टेबल स्पून कोई भी वॉश तो यहाँ पर जरूरी नहीं है कि आप लोग विम कंपनी का ही डिश वॉश यूज करें कोई सा भी आप लोग यूज कर सकते हैं तो इसके आप लोगों ने कहना के इसमें शामिल करने बहुत ही जबरदस्त चीज जो की है लेमन तो लीमू के अंदर जो होता है सिट्रिक एसिड होता है जो हमारे सालों पुराने गंदे से गंदे काले जो होते हैं ना जिनके ऊपर काले सिया चढ़ चुकी होती है उन्हें भी साफ करने के लिए जो है बहुत ही जबरदस्त चीज है

तो इस पावरफुल लिक्विड के रिजल्ट है कि आपके होश उड़ जाएंगे जनाब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर आप लोगों को कितना लाइव रिजल्ट दिख रहे हैं तो आप लोगों का लेना है तो स्कॉच पेड लेना हम यूज कर सकते हैं तो बस आप लोगों ने करना है कि गल का सरअप करेंगे बस बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है बस हल्का का सरअप करेंगे हमारी पतीली जो पति जितनी मर्जी काली होगी चाय जितनी मर्जी गंदी होगी ना मिनटों के अंदर साफ हो जाएगी बहुत ज्यादा पूरा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना बहुत ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत पड़ेगी तो कुछ टाइम पहले मैंने आपके साथ काले से बटन को चमकाने का बहुत ही जबरदस्त तरीका शेयर किया था जिसे माशाल्लाह से आप लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया और वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई थी तो सबसे पहले तो आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया आप लोगों ने उस वीडियो को इतना ज्यादा प्यार दिखाया तो आज जो मैं आपके साथ तरीका शेयर कर बहुत ही यूनिक और बहुत ही जबरदस्त है इसके रिजल्ट आपको हंड्रेड मिलेंगे तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही तो अपने प्यार से ऐसी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि बहुत ही एफर्ट एफ आपकी वीडियो क्रिएट की जाती है तो सब्सक्राइब करना तो बनता ही है तो यहाँ पर जनाब आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से को रब कर लिया चाहे आपका बर्तन सालों पुराना हो चाहे आपका बर्तन जल चुका हो सड़ चुका हो मिनटों के अंदर साफ हो जाएगा तो जी जनाब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि सारी की सारी कालक जो थी वो सारी के सारी उतर चुकी है तो अभी मैं आपको इसे वॉश करके दिखाती हूँ कितना जबरदस्त रिजल्ट है तो चीजें ना आप, आप लोग देख सकते हैं कि गंदी से गंदी काली जो भी है बिल्कुल चांद की तरह चमक उठी है लाइव रिजल्ट आपको दिखा रहे हो इससे पहले जो वीडियो शेयर की थी उसमें भी आपको लाइव रिजल्ट दिखाया था तो जो भी वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं उसके रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट मिलते हैं तो उम्मीद करती हूँ ज्यादा पसंद लगे तो अक्सर हम लोग गंदे से गंदे काले से बटनों को दो तो लेते हैं लेकिन इनकी चमक जो है वो वापस नहीं आती इस लिक्विड से सा जो सालों पुराने बर्तन जो है वो भी इतने चमकीन की ऐसे बिल्कुल चांद की तरह चमक उठेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि वही गंदी बतेंगे जो की इतनी ज्यादा काली थी कि ऐसा लगता है कि इसे साफ करना बहुत ज्यादा मुश्किल काम है लेकिन मिनटों के अंदर चमक उठिए तो उम्मीद करती हैं कि ये आपको बहुत ज्यादा पसंद बोखौजा तो आज मैं आपको बताऊंगी बिना काल से सोटे बिना काले कहे की आप अपने सालों पुराने गंदे से गंदे चूल्हे को मिनटों के अंदर किस तरीके से चमका सकते हैं सबसे पहले हाफ ग्लास उबलता हुआ पानी तो यहाँ पे आपने खोलता हुआ गर्म पानी लेना तभी आपका चुला जो है चांदा चमक उठेगा और इसके साथ ही आपने इसमें शामिल करना है टू टेबल्स में करके मेजिकल पाउडर जो कि मीठा सोडा जो कि अपने पकौड़ों में ऐड करते हैं चना में ऐड करते हैं तो मीठा सोडा जो है बहुत ही जबरदस्त चीज है आपकी चूल्हे की सफाई के लिए इसके साथ इसमें शामिल करना है टू टेबल्स में के नमक जो कि हम अपने खाना में इस्तेमाल करते हैं उसके साथ अपने इसमें शामिल करना है जिस सर्फ कोई साफ आप लोग ले सकते हैं तो मेरे पास ब्राइट है तो मैंने ब्राइट इसमें ऐड किए तो बस आप लोगों ने कहना है कि तीनों चीजों को शामिल करने के बाद खूब अच्छे तरीके से मिक्स करना है तो इस पावरफुल से लिक्विड को बनाने के लिए मैं मार्केट से एक रुपए की भी चीज लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नमक भी घर में पड़ा है मीठा सोडा भी पड़ा और सर्फ भी घर में मौजूद होता है तो तीन चीजों को आपने करने के डालने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और मिक्स करने के जन आप लोगों ने करना है इसे यूज कैसे करना है तो अगर तुम्हें तो आपको इसे साफ चूल्हे के ऊपर अपला कर दिखाता तो हूं फिर आप लोगों ने कमेंट में ये कहना था कि साफ चूल्हे को साफ करके दिखाना कौन सी बड़ी बात है तो इसलिए चूल्हे को बहुत साहब कर गंदा करना पड़ता है ताकि आपको लाइव रिजल्ट करके दिखा सके तो यहाँ पर नाम चुनाव को अच्छे तरीके से गंदा कर लिए तो चीजें नाम आप लोगों ने करना कि बस लिक्विड तैयार किया उसे आप लोगों ने पूरे चूल्हे को अच्छे तरीके से फैलाने तो डिश का भी असर आप लोग देख सकते हैं कितनी ज्यादा गंदी हो रही है मिनटों के अंदर चमक जाएगी आपने टेंशन को फैला देना है और फैलाने का नाम आप लोगों ने करना किया इसे रखना है तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए अगर आपके पास टाइम कम है तो आप लोग क्या कर सकते हैं इस लिक्विड को लगा के रखते हैं और एक घंटे के लिए छोड़

आप लोग देख सकते हैं कि सालों जमीनी मेल थी वो मिनटों के अंदर निकल चुकी है तो चुला बिल्कुल साफ सुथरा चुका है तो इस तरीके से अपने सालों पुराने चुले को मिनटों के अंदर चमका सकते हैं तो बिना कास्टिंग सोडे बिना किसी काले तेल के और ना ही हमने कोई हार्ड केमिकल का इस्तेमाल किया ये भी चुला जो बिल्कुल चमक चुका है तो उम्मीद करती हूँ की दोनों के दोनों टिप्स जो आपको बहुत पसंद आएंगे तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी तो अपने प्यार